आज सभी को सर्दी जुकाम खांसी का रामबाण नुस्खा बताने जा रहे हैं, जिसमें कि 5-7 चीज़ों का मिश्रण होता है। पहले अपन लेंगे पीपली पाउडर, इसको आधा चम्मच। फिर लेंगे जायफल पाउडर, ये 1/4 चम्मच। फिर लेंगे लौंग पाउडर, इसको भी 1/4 चम्मच। फिर लेंगे सौंठ पाउडर, इसको भी 1/4 चम्मच। इसके बाद इसमें डालेंगे अमृत धारा की 4-5 बूंद। इसको चम्मच से मिला लेंगे इस तरह से। फिर इसमें शहद डालेंगे, थोड़ी शहद ज़्यादा डालें जिसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। ये नुस्खा बनके तैयार हो गया है और इसको ये देखिए, इसको चाटना है और 1 घंटे तक ना पानी ना कोई भोजन।